हेलो, वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम इस 4440 मोंटी का जो एम्पलीफायर बोर्ड है, इस बोर्ड के बारे में बात करेंगे। तो इस बोर्ड में जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है, एक है नॉइस, दूसरा है हमिंग। ये बोर्ड चालू होते ही बहुत ही एक हमिंग जैसा टी टा ऐसा करके हमिंग आता है। दूसरा इसका नॉइस बहुत है, सांस सांस ऐसा करके कुछ नॉइस है। तो इसका सलूशन हम बताने वाले हैं जो कैसे इसका नॉइस को हटाया जाए। तो वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा। तो देखिए, इस बोर्ड में सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है ये है इस दोनों रजिस्टर का। देख सकते हैं 2.2 के जो आपका ऑडियो इनपुट में लगा हुआ है। देखिए, ये जो ऑडियो इनपुट में 2.2 का रजिस्टर दिया है, ये रजिस्टर को थोड़ा बढ़ाना चाहिए। किस लिए कि इस बोर्ड में बहुत ढेर सारा गेन दिया हुआ है। तो जो गेन है इस आईसी में, उस गेन को कम करना है। गेन के वजह से तो जो नॉइस है वो आता है। तो पहले देखिए, ये जो रेजिस्टेंस है, इस दोनों को बदल कर आपको 18K का रेजिस्टेंस को लगाना पड़ेगा। और दूसरा रजिस्टर का बात हो गया। आप देखिए यहाँ पर जो तो PF लगा हुआ है, ये PF ठीक है, ये नहीं कहूँगा कि 50 वोल्ट का PF है ख़राब है, ये भी ठीक है। बाकी देखिए सारा कंपोनेंट क्वालिटी का लगा हुआ है, ठीक ठाक है। बाकी ये दोनों चीज़ को आप बदल के 104 नंबर का ये 100 वोल्ट का PF आप लगा दीजिए, तो शायद आपका जो ऑडियो है वो और भी बेहतर हो जाएगा, क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। चलिए हम इस सब को बदल के आपको एक साउंड टेस्ट सुनाते हैं, क्या होता है नहीं होता है। तो वीडियो में बने रहिए, हम इसको पूरा बदल के आपको दिखा रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सब हम निकाल दिया है और इस जगह पे 10K का 2 रजिस्टर और 2 104 के PF कैपेसिटर लगा दिया। चलिए अब ये छोटा वाला स्पीकर के साथ हम साउंड टेस्ट करेंगे, इसीलिए कि देखेंगे छोटे स्पीकर में भी इसका परफॉर्मेंस कैसा आता है। तो स्पीकर का कनेक्शन काफ़ी इजी है। इधर जो आपका डायोड वाला है, जो 2 कैपेसिटर लगा हुआ है उसी साइड में, यहाँ पर जो है एक आपका हो गया लेफ्ट के लिए और एक आपका हो गया ग्राउंड, और दूसरा ये आपका हो गया राइट का प्लस और एक हो गया आपका राइट स्पीकर का माइनस। बस इतना ही है। और दूसरा कनेक्शन हमारा ये जो है मेरा बनाया हुआ ब्लूटूथ प्रीएम्प है, तो इसका कनेक्शन कुछ इधर होगा, एक होगा लेफ्ट के लिए बीच वाला आपका ग्राउंड में जाएगा। बस इतना ही कनेक्शन है। अब दोस्तों हमें इसका जो पावर कनेक्शन है वो हमको देना है। तो मैं पावर कनेक्शन यहाँ पर कर देता हूँ, प्लस के साथ प्लस और ग्राउंड के साथ ग्राउंड। देखिए बोर्ड ऑन हो चुका है। देखिए अभी नॉइस देखिए, कुछ भी नॉइस मिल रहा है आपको? हाँ, कुछ नहीं, एकदम ना के बराबर नॉइस है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं ब्लूटूथ को कर लेता हूँ कनेक्ट तैयार। देखिए कनेक्ट हो गया मेरा। एक कोई भी नो कॉपीराइट म्यूजिक हम प्ले करके सुनाते हैं आपको, इसका साउंड अब कैसा है।
फ्रेंड्स इसके बाद भी अगर नॉइस आता है तो सभी ग्राउंड को 1 कर दीजिए। बस दोस्तों इतना ही है, बस इतना में देखिए बहुत ही कम नॉइस हो गया। अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, तो आप लोग भी ऐसा ही कीजिए। मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।